नमस्कार दोस्तों, स्वागत है साइलेंट ब्लॉगर अमन में। चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। तो मैं और मेरा दोस्त फटाफट से रेडी होकर निकल गए हैं, आप देख सकते हैं। थोड़ी देर बाद मेरा एक और दोस्त आ जाता है और देखिए कैसे पोज मार रहा है। तो फाइनली अपनी पूरी मित्र मंडली के साथ हम कुशीनगर नौका विहार पहुंच गए हैं। चलिए आगे का सीन आपको दिखाते हैं। तो आज सच में बहुत ही भीड़ है, हमने सच में नहीं सोचा था कि इतनी भीड़ होगी। थोड़ी देर बाद हम लोग ताल के किनारे आ गए और मेरे दोस्त ताल में मछली देखने में व्यस्त हो गए। तो आज का सीन आपको दिखाते हैं। थोड़ी देर बाद मैंने अपने दोस्त से कहा, भाई मेरी भी एक वीडियो रिकॉर्ड कर लो। ये आप देख सकते हैं अंग्रेजों का छोड़ा हुआ तोप। काफी ज्यादा लोग आए हैं दोस्तों। फिर मैंने एक वीडियो शॉट किया। हम कहाँ से फिर चले गए। मेरे सभी दोस्तों मुझे छोड़कर आगे आगे भाग रहे थे। मैंने उन्हें बुलाया, रुको भाई अब चलते हैं आगे। आज का मौसम भी बहुत अच्छा है, काफ़ी तेज़ धूप हुआ है। इस भाई ने मुझसे पूछा कि क्या आप यूट्यूबर हैं, तो मैंने कहा हाँ भाई मैं यूट्यूबर हूँ। आगे का और भी वीडियो आपको दिखाते हैं, बने रहिए हमारी वीडियो में।
घर जाने का समय हो चुका है। मेरे सभी दोस्त प्लान बना रहे हैं कि इधर से घर चला जाएगा। तो आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।